अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करते हैं आप सब दोस्त बिल्कुल खैरियत से होंगे। गाजी ट्रैक्टर 480 मॉडल फॉर सेल है। जिस भाई को चाहिए वो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखे। मैं इसका नंबर इधर स्क्रीन पर मेंशन कर दूंगा। ये इस वक्त मुल्तान में खड़ा है। जिस मेरे भाई को यह ट्रैक्टर लेना है गाजी 480, वो इस वीडियो को लास्ट तक देखे। मैं लास्ट में आपको नंबर प्रोवाइड करूँगा। ये इस वक्त मुल्तान में खड़ा है। बहुत अच्छी प्राइस में मिल जाएगा। जो लोग इस ट्रैक्टर को लेने में इंटरेस्टिंग है वो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। एंड पर मैं स्क्रीन पर एक नंबर चलाऊँगा, उस नंबर पर आप रब्ता करके इस ट्रैक्टर को ख़रीद सकते हैं बआसानी। तो जी दोस्तों, नए दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। अभी मैं आपको नंबर प्रोवाइड कर देता हूँ। थैंक यू। जी प्यारे भाई, इस नंबर पर ये इसकी डिटेल है। आप नंबर पर रब्ता करके इस ट्रैक्टर को ख़रीद सकते हैं बआसानी। थैंक यू। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह के न्यू ट्रैक्टर देखने या लेने के लिए।